फ्रेंड्स, मैं सीनियर न्यूरोथेरेपी एक्सपर्ट हरिंदर त्यागी। आजकल आप देखते हैं कि सबको कोल्ड वगैरह और इसकी जुकाम की और जो है नोज ब्लॉक की जो है प्रॉब्लम बहुत हो जाती है, बच्चों को भी और बड़ों को भी। तो इससे हम एक कैसे निजात पा सकते हैं, इसके लिए हम आपको एक छोटा सा वो ट्रीटमेंट बताते हैं। इसको आप जरूर करके देखिएगा और इससे आपको डेफिनेटली फ़र्क जरूर पड़ेगा। तो इसमें आपने करना कुछ नहीं है, राहुल जी आपने उतारना है। तो जैसे ये हैं, ये आपके नोज के जो दोनों साइड में ये यहाँ पर हड्डियां होती हैं, इसके जस्ट नीचे जो है आपने इसको जो है हल्का हल्का सा जो है वो रोटेट करना है 12 से 14 बार। इसमें पेन होगा। जिनको ये कोल्ड की समस्या रहती है या नोज ब्लॉक रहती है, ये पूरा पैसेज जो है पूरे ब्लॉक है, तो यहाँ पर इनको पेन जरूर होगा ये वाला। और ऐसे ही फिर जो है जो ये आइस के यहाँ पर ये पॉइंट्स हैं, इनमें भी उनको पेन काफी होता है, तो उसको भी जो है आपने 12-14 बार जो है ये रोटेट करना है। उसके बाद आपने फिर से सेकेंड टाइम फिर से इसको रिपीट करना है। और उसके बाद फिर से आपने इसको रिपीट करना है 12 से 14 बार इसको जो है आपने। और उसके बाद आपने जो है इसको रिलैक्स कर देना है 5 से 6 बार जो है आपने इसको। ऐसे ही नीचे से ये वाले जो पैसेज है ये आपने क्लियर करना है 5 to 6 टाइम। 2 3 4 5 6। और अगर आपका गला भी खराब है तो थोड़ा सा जो है आपने गले में थोड़ा सा पाउडर लेकर थोड़ा सा आगे रखिए। पाउडर लेकर थोड़ा सा और हल्का हल्का जो है गले को फाइव टू 6 टाइम जो है ऐसे करना है। फिर उसके बाद हल्का हल्का सा जो है आपने करते हुए और ये जो है रिलैक्स कर देना है, तो उससे ही जो है काफी आराम मिलेगा। अभी राहुल जी जैसे आपका गला भी वो रहता है और ये भी नोज भी ब्लॉक थे काफी, तो अभी कैसा लग रहा है सांस लेने में आपको? सांस लेने में बहुत अच्छा लग रहा है। हल्कापन आ गया काफी जी, बहुत अच्छा। तो जैसे दोस्तों आपने देखा है कि राहुल जी को जो है इससे जो है इसको करने के बाद काफी हल्कापन आ गया है और नोज के जो पैसेज थे वो पूरे खुल चुके हैं। तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। और इसके लिए जो है अगर इस तरह की कोई भी और सहायता के लिए आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा एड्रेस है C15 मिलाप नगर, नियर ईस्ट मेट्रो स्टेशन उत्तम नगर, और फ़ोन नंबर है 9312282669। और अगर आप कोर्स करने में इंटरेस्टेड हैं इसका, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसमें हम पूरा प्रैक्टिकल प्रयोगात्मक कार्य और आपका थ्योरी और प्रॉपर उसका प्रैक्टिकल वगैरह सारा कुछ करवाया जाता है। इसके लिए आप हमसे संपर्क करें। धन्यवाद। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करें। थैंक यू।